हाय। आज आपको हम न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करके दिखाते हैं जिसमें आपका कोई भी बटन को आप प्रेस करोगे तो साउंड आएगा, इफ़ेक्ट। मैं इसका प्रोजेक्ट का नाम देता हूँ साउंड इफ़ेक्ट। ओके, आप कुछ भी नाम दे सकते हो। क्रिएट न्यू एप्स, ये आपका मेन स्क्रीन। आप यहाँ पे चूज़ करो, लीनियर भी कर सकते हो, लीनियर एच भी कर सकते हो। इसका हम हाइट बढ़ा देते हैं। ओके, इसको सॉल्व करने के लिए टेक्स्ट व्यू लेते हैं जो थोड़ा अच्छा लगे जब हमारा प्रोग्राम रन हो तब। इसको मैं करता हूँ हाय वेलकम, सेव। ओके, टेक्स्ट व्यू 20 इनफ। आप दूसरा लीनियर ले सकते हो। इसको थोड़ा हाइट बढ़ाते हैं हम 70। अब यहाँ पे आप बटन ले सकते हो, जितने चाहे उतने बटन ले सकते हो। हम आपको दिखाने के लिए 2 बटन का यूज़ करेंगे। इसको एडिट कर देंगे, जो भी आपको बटन का नाम चाहिए। हम यहाँ दिखाने के लिए बस आपको बटन 1 करते हैं। इसका टेक्स्ट साइज 20 एंड इसका बटन 2 करते हैं, टेक्स्ट साइज 20। आपको यहाँ पे इवेंट में क्लिक करना है। व्यू में आपको ये नज़र आएगा एक्टिविटी, तो आपको एक्टिविटी में ही क्लिक करना है। आप यहाँ पे आ जाओगे। सबसे पहले आपको कंपोनेंट में आकर के ऐड कंपोनेंट करनी है। यहाँ पे आपको ये शो होगा, देन आप साउंड पुल ऐड कर सकते हो। ओके, क्लिक करेंगे आप यहाँ पे नाम दे सकते हो। हमने इसका नाम दिया साउंड 1 ऐड। देन आप दूसरी चीज़, वेरिएबल भी आपको यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा, तो वेरिएबल का नाम भी देते हैं S1। ओके, देन आप डायरेक्ट बैक आ जाओ। यहाँ से व्यू में क्लिक करेंगे, आप मेन स्क्रीन आ गए। अब 3 डॉट जो है आप क्लिक करके साउंड को आपको ऐड करना पड़ेगा, ये प्लस पे क्लिक करके। ओके, अब यहाँ पे आप कोई भी साउंड आप ऐड कर सकते हो। इसका नाम भी आप एडिट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। मैंने इसको SMS नाम दिया, सेव कर दिया। ओके, अब यहाँ से आप बैक आ जाओ। बैक आ जाओगे, अगेन आप इवेंट में क्रिएट करके ऑन क्रिएट में आ करके आप इसमें आ जाओ। कंपोनेंट में क्लिक करो आप। यहाँ पे एक ऑप्शन है साउंड पुल क्रिएट मैक्स स्ट्रीम काउंट। ओके, इसको आप सेलेक्ट करो साउंड 1। अब जितने बार चाहो उतने बार साउंड को यहाँ पे सेट कर सकते हो, 1 बार 2 बार जितनी बार चाहे। मैंने इसको 1 सेलेक्ट किया है। अब वेरिएबल में दोबारा आ जाओ, देन सेट नंबर का आप सेट करो यहाँ पे। ओके, अगेन आप यहाँ पे कंपोनेंट में आ जाओ। आपको यहाँ लोड का ऑप्शन मिल जाएगा जो है साउंड ID साउंड पुल। ये साउंड 1 का ऑप्शन आ गया। लोड करेंगे जो आपने म्यूज़िक लोड किया है, सेलेक्ट कीजिए। इनफ है यहाँ पे। अब आपको व्यू में आना। अब बटन 1 के लिए मुझे साउंड चाहिए, ये आप क्लिक कर सकते हो इसमें। देन आप यहाँ पे देखो इवेंट है। ओके, इवेंट में क्लिक करो, ऑन क्रिएट। यहाँ पे आ जाओ आप, वेरिएबल पे सेलेक्ट करेंगे आप। सेट नंबर को आपको यहाँ पे दोबारा करनी है S1। कंपोनेंट में आप क्लिक करेंगे, देन आपको एक और ऐड करना है स्ट्रीम ID। ओके, साउंड पुल साउंड 1 प्ले। आपको कितनी बार साउंड चाहिए, 1 बार 2 बार, यहाँ से आप सेलेक्ट करो। ये आपका प्रोग्राम कंप्लीट। बैक आ जाओ। आपको चाहिए बटन 2 के लिए भी। अब यहाँ पे दोबारा क्लिक करो, ये सेट नंबर, कंपोनेंट, ओके। बैक आपको आनी है। आपको बटन 1 के लिए एक्टिवेट हो गया है, बटन 2 के लिए आपको डायरेक्ट रन करना है। ओके,
होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा हो। ओके, इंस्टॉल बटन 1 को हम क्लिक करते हैं। ओके गाइस, साउंड आ रही है। आप इसके वो आप बड़े बड़े प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियोस। शुक्रिया।